أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. My dear fellows, students and colleagues, and those who are appearing in the family medicine examinations, and those who are appearing in the fellowship examination, specifically speaking the pediatric examination. One is what? Lower diploma or higher diplomas. And I'm also want the undergraduate students and who are appearing in the third year, fourth year, and the final year. Now I'm talking to you something about infectiology, which is actually the serial of lectures which I have delivered. And I am on the path of the gram-negative bacilli. One of the gram-negative bacillus is Bordetella pertussis. Bordetella pertussis. Now what is this? Question is this: why I am want to deliver this tutorial, you can say, for all of us. Why? Because this infection is Bordetella pertussis, which is causing whooping cough. How many cases you have seen in your life? This is my question. To my colleagues, to my students, and those who are under training of any supervisor. What is this disease? Whooping cough. In Urdu it is usually known at one time Kali Khasi. That is the same thing. Why it is important? You are learning not the pediatrics, but you are dealing with the adult medicine. Now, remember, a child is a young adult. Child is a young adult. There are certain diseases which are very, very specific to the childhood age, but if you are lying between the childhood age and in the teenagers, these diseases may be seen, can be seen. And in the adulthood, although it is very rare to see this type of problem, it will come under the diagnosis of what is differential diagnosis. Now remember that this disease will cause the upper respiratory tract infection. The lower respiratory tract is usually not much affected. Our last question is this: how many cases you have seen? In my knowledge, from 1974-75 to 78 or 79, when we were posted in the pediatrics ward, so I asked this question to my madam, that what is this condition, whooping cough? She said at that time in 1977, it is very rare now, it is not seen commonly, but I will show you a case, and most probably it is in some part of the pediatric ward which is labeled as isolation ward. A child of about 2 years, 3 years was lying on the bed, and when she said to talk to him, we 2, 3, 4 people were there, and we talked that child for 4 years. क्या नाम है तुम्हारा? ये भी बात ही कर रहे थे. Then he started coughing, and coughing. And then after the coughing stage, he can't talk, definitely. So he deeply inspired at the end, ended this as what is called this whoop. Actually, it is inspiratory stutter, basically.
but we call it a whoop, whooping sound, whoop. Just like this. Now this is the end of that bout of coughing. And the patient becomes then silent afterwards. She said remaining there for 10 or 15 minutes and then asked that where he is living, the child. He was living. Then when he answered it in I think difficulty of the 3 or 4 sentences, then again the coughing started. It started its pitches higher and higher and higher, and then ended in very deeply inspired sound that is called a whoop. It is inspiratory sound. Now this is important in adulthood because those who are immunocompromised or those people who have not done vaccinations in the childhood, but they can acquire the herd immunity, of course. And those people who have been on the immunosuppressive agents, and those people who are related to HIV infections, and those people who have got the hypogammaglobulinemias, severe hypogammaglobulinemias where IgM and IgG are faulty. Whether qualitatively they are two types of a problem, quantitative wise or qualitative wise. Humoral immunity, I mean to say that was not good in these children. There are genetic conditions in which this type of a problem occur because of the malformation or the low quantity of the immunoglobulins, specifically speaking the IgG and IgM. And some countries IgE is also important, associated with this. But overall, we will say that IgM and IgG they are important humoral tools against this infection. मैंने कहा था कि देखिए मेडिसिन में जब आप पढ़ते हैं ना, अगर ये सुन रहे हैं लोग लेक्चर को, ज़्यादा कि ये तो ड्राई टाइप का मौजूद है ना कि भाई हमने इसको हमसे हमें इसका क्या वास्ता। क्वेश्चन ये है मेरा कि अगर वो आपसे पूछते हैं, ख़ास तौर पर MSCV एग्जामिनेशन की बात हो रही है, हमारे कम एग्जामिनेशन में भी होता है, ऐसे ही होता है, तो वो अगर जो है ना उनके पास ओपन होता है क्वेश्चन, जब आप डिफरेंशियल डायग्नोसिस बना रहे होते हैं, यू आर मेकिंग एनी डिफरेंशियल डायग्नोसिस related with the upper respiratory tract, then this disease should be included because it will cause the upper respiratory infection. Although you would say that it is rare at this age group, but you can say, but it must be included. इसमें जो है ना कोई किसी का मजाक उड़ाना या हंसी उड़ाने वाली बात नहीं है. Everything is possible in internal medicine. Remember, ये मैं अपने दोस्तों को नसीहत करता हूँ और मैं अपने जो वाइस चांसलर हैं उनके अल्फाज दोहरा रहा हूँ, जो हमारे एक्स वाइस चांसलर थे. उनकी क्वालिटी ये थी, एक तो ये कि सेंस उनका एक जो था वो एक्स्ट्रा था, टिकिंग बहुत ज़बरदस्त थी क्लिनिकली. दूसरे जो उनका मसला था वो ये था, बहुत ही यानी इम्पोर्टेंट अहमियत देते थे. वो ये कहते थे कि कंसल्टेंट अगर आप है ना तो आप शक की बुनियाद पर देखो, यानी आप पहले डिफरेंशियल डायग्नोसिस बनाओ कि ये हो सकती है, फिर ये हो सकती है, फिर ये हो सकती है, फिर ये हो सकती है. इसके लीस्ट चांस हैं, इसके रेयर चांस हैं, आप इसको शामिल करें. अदरवाइज ये है कि अगर लैक रह गया आपसे तो वो डिजीज़ मिस हो जाएगी. आपको तो नहीं पता ना ये पेशेंट जो है इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज था या हिस्ट्री टेकिंग करेंगे तो पता चलेगा ना. हमें नहीं मालूम, हमें क्या पता क्या हो रहा है. मल्टीपल मालूम है मिसाल के तौर पे, या है क्वालिटेटिव वाइज तो ज़ाहिर बहुत, क्वान्टिटेटिव वाइज तो बहुत स्ट्रॉन्ग होता है वो, लेकिन क्वालिटी वाइज उसके जो
प्रोडक्ट्स हैं IgG, IgM और IgA वगैरह, ये जो होती हैं ये इतने इफ़ेक्टिव नहीं होते, दे आर नॉट सो इफेक्टिव। तो इसका जवाब तो आपको मिल गया कि वाई आई वॉन्ट टू टॉक अबाउट दिस disease which you do not want to learn. You do not want to learn these diseases because you will not see the disease. You are not expecting any child to have this type of problem. So I have seen about 3 to 4 cases at that time, 1974, 75 to 78. And at that time, our Madam of Pediatrics had shown these cases to us. So we are the rare persons who have seen and proved that the child has got this Bordetella pertussis. So I am Professor Syed Ali Haider and I am talking to you as a senior visiting professor of medicine JSMU. The introduction is that the Bordetella pertussis is a gram-negative aerobic, that is why upper respiratory is involved. Pathogenic, invasive, encapsulated cocobasils. The size of the village is not much. It is very, very near to the, in between the cocci and basilae. That is called the cocobacillus. Of the genus, this is Bordetella, lot of Bordetella will come afterwards, which comprises the microorganisms of the Bordetella, which cause some diseases in humans and some diseases in the pets. So this disease is important, and that is the important point of this disease. Tussive, what is the mean tussive? Tussive is mean cough. Then PER, pertussis, means it is the cough which is coming in bouts. It is called pertussis. As far as pertussis is concerned, and there are many conditions can cause pertussis, as per meaning is concerned. But this infection causing the specific pertussis, which is called whooping cough. And that is so important. Whooping cough. So 3 months back, I think it was 6 months back, I don't remember, one of the surgeon who is practicing as a general practitioner also, and he said that he had picked a case of whooping cough. He want to confirm by me that it is whooping cough or not. So I asked about the type of the problem. What's the type of the, is it dry cough, is it particular cough, is it pushtain, intermittent, etc. etc. फिर मैंने उससे कहा कि इसमें bouts of coughing है. यस, उसने कहा कि जी इसमें जो है वो स्टार्टर भी है. मैंने कहा नहीं स्टार्टर तो ठीक है, इट्स ऑल राइट, बट bouts of coughing ending in अब whoop है या नहीं है, इंस्पिरेटरी स्टार्टर हो जाएगा. उसने कहा नहीं इस तरह नहीं है, ये तो इस टाइप की कॉफ है कि बाकिंग टाइप की जैसे होती है ना कॉफ. But if the barking cough is there, it means that the epiglottis is involved and upper part of the larynx is involved. या foreign body किसी की चीज़ या infection भी होते हैं इसके, आपको पता है इस एरिया में, that can cause the barking cough. मैंने कहा this is condition is important, वो जो डील कर रहे थे, मैंने कहा because if the swollen epiglottis will block it, the trachea, upper part, larynx and trachea, and patient will go into the respiratory failure. Obstructive in nature means respiratory type 2 failure.
And that is why it is important that it was not pertussis. It is not whooping cough. So a challenge is given by WHO after heavy vaccination program, etc. It was launched, I think, in 1980. If somebody will prove that any pertussis or report on the correct grounds with the evidence of whooping cough documented, then he will be honored with WHO. At that time, starting from the $100, they said the $500, okay, no problem. My medical pediatric said that I will give anybody who will show me the case for pertussis, whooping cough honi chahiye. I will give $1,000. How much vaccination has been done, and thing is this, how the disease is actually evaluated at that time. So much effective vaccination. The challenge has been given by WHO, challenge has given by our programs of the EPI and other, anything you will see, and you proved it is a whooping cough, we will give you a very good amount of money or some medal rather. I would say the medal is a good word, gold medal to that person. We have actually tried at that time when we are students in final year and pediatric ward, we are searching out the whooping cough or any infection which may be similar to the smallpox. And nobody has found anything. Neither in this civil hospital Karachi, there are 2 wards at that time and then 3 afterwards. And then in GPMC there is National Institute of the Child Health. Challenge was the same. My madam has become the director of the NICH then afterwards. And she again challenged. Any case you see, please let me know. I will give you the $1,000. So nobody was dare to come after her challenge. No, nobody has proved it. Now this is the cocoa butter is small business. It is very near to the. It is low microscopic field. You see this very small, and it is pinkish in color. That is why it is gram negative. Let's see some microbiological aspects that another species of this genus is called the Bordetella bronchoseptica. Now this one, and this Bordetella pertussis is motile like this. It is a motile organism moving from one part to another part and expresses a flagellant-like structure in the high microscopic field. You can see its movement. And its virulent factors include the pertussis toxin. This is ectotoxin, very powerful. Adenylide cyclase toxin, filamentous hemagglutinin, pertectin, fembria toxins, and the tracheal cytotoxins. There is a lot of toxin it has. And the powerful is the pertussis toxin, exotoxin. That is why the disease is so much important to the pediatrics world, because the high mortality rate at that time. Global incidence, why you are teaching these things? ये आपको समझाने की कोशिश करें. Because the pertussis rates are higher among the young kids and in countries that have lower vaccination coverage. वहाँ का कोई बच्चा यहाँ आ जाता है पाकिस्तान, यहाँ पे वैक्सीनेशन प्रोग्राम ही नहीं से लॉन्च किया गया, उनकी उम्र 1-1.5 साल है, वो कैरेज करता है इसको, तो आपके यहाँ भी हो जाएगी. लेकिन बहुत हाई वैक्सीनेशन प्रोग्राम था WHO का, तो बहुत ज़्यादा डॉलर्स खर्च किए उन्होंने.
तो उन्होंने WHO की रिपोर्ट सेड दैट 151,074 1,51,074 परसिस्टेंट केसेस ग्लोबली। ये 2018-19 की बात कर रहे हैं, बहुत करीब है। मगर इससे पहला जो डेटा था, बेस्ड ऑन द डेटा 2000 डेटा, WHO एस्टिमेटेड that there were 89,000 deaths। अब ये तो उसकी जो होगी ये हुई कि इसमें मोर्बिडिटी मोर्टेलिटी मिला के बता रहे हैं। अब ये जो डेटा 2008 का ये बता रहा है 18,000 डेथ्स। वैक्सीनेशन प्रोग्राम ने ज़ाहिर है इसकी जो है वो मोर्टेलिटी को तो बहुत कम कर दिया। मोर्बिडिटी बढ़ाई गई थी, तो मोर्बिडिटी जो थी इसकी वो अभी भी मौजूद है ये दुनिया में जगह मोर्टेलिटी, लेकिन ये पाई गई, फिर भी पाई गई इतने वैक्सीनेशन के बावजूद। 89,000 deaths have been reported. A limited study has been done in Pakistan, although हमारे पास टैलेंट बहुत सारे हैं, वसाइल नहीं है। प्रॉब्लम इज दिस। तो आप वसाइल खुद पैदा करें, मतलब वो नहीं, गवर्नमेंट वो नहीं करती आपको, या आपको कोई और एजेंसी वो नहीं करती। आप हैरान होंगे कि यहाँ मैं कराची में बैठ के बात कर रहा हूँ। ये मुझे एक ऑफ़र मिली थी अमेरिका से कि आप इस चीज़ पे काम करें, और इस चीज़ पे जब आप काम करेंगे, अपनी टीमें बनाएं आप, हमारे लोग इसको इंटरव्यू करेंगे, तो फिर हम देखना चाहते हैं, रिसर्च करना चाहते हैं ऑफ सम स्पेसिफिक डिजीज दी नेम्ड इट। उसको जो है कितना उसका आपके पास प्रेवलेंस है वो हमें बताएं, रिसर्च करके बताएं। मैंने कहा देखें, दरअसल बात ये है कि मैं जो हूँ, रब्ता अपने मुझसे से बताता है कि आप उन लोगों से करते हैं जो ये काम करते हैं, तो एपिडेमियोलॉजिस्ट कराते हैं। तो उसे उन्होंने कहा नहीं, वो नहीं, बात ये नहीं है, बात ये कि हम उनकी बात को नहीं मानेंगे अनलेस एंड अनलेस प्रूव्ड अदरवाइज। हमने क्योंकि 3-4 लोगों का नाम सुना था कि वो बहुत इंटरेस्टेड होते हैं इन चीज़ों में, जो रेयर भी होती हैं, और उनको पकड़ने के लिए भागा दौड़ी बहुत करते हैं। तो इसलिए हम आपसे रब्ता कायम कर रहे हैं। मैंने कहा नहीं, ये काम नहीं हो सकता, क्योंकि टीम बना के वर्क करना होता है। उसमें आप वसाइल ठीक है आप प्रोवाइड कर देंगे, लेकिन फिर हमारे लिए जो है ना, जो हमारे एक्टिविटी है फिजिकल, वो बहुत ज़्यादा होगी। तो आप जो है ना, इसको बेहतर है कि आप एक टर्शरी केयर हॉस्पिटल है, उनको आप ये टास्क दे दें तो बेहतर होगा। तो उन्होंने ये टास्क उनको दे दिया। ऑनेस्टी असल में मतलब ये कि रिसर्च में ऑनेस्टी, ऑनेस्ट लोग हों अगर, तो फिर जो है ना बात बनती है। अच्छा, इसका मैं एक और इम्पोर्टेंट बात बता दूँ, अगर फर्स्ट के आपका पी वैल्यू जो है वो नहीं आई, आपने जो सजेस्ट की थी पी वैल्यू, कि मिसाल के तौर पर पी वैल्यू 0.001 से नीचे होगी मेरी रिसर्च में, और वो नहीं आती, तो आपका रिसर्च पेपर तो फेल हो जाएगा। यानी मतलब आपने काम किया वो बेकार किया? नहीं, काम किया वो बेकार नहीं किया। नहीं, इन चीज़ों को भी वो शाये करते हैं। हैरानगी की बात है कि आप प्रूव नहीं कर सकें, लेकिन आपने ट्राई किया प्रूव करने को, और उसमें बजाय इसके कि वो चीज़ प्रूव होती, कुछ और प्रूव हो गया, है ना। मैं मिसाल देता हूँ आपको, जैसे सिंह जो है ना, डॉक्सीसाइक्लिन, वो क्या है, एंटीबायोटिक है। अब आप बहुत सी जगह इस्तेमाल करते हैं, टेट्रासाइक्लिन है, लॉन्ग एक्टिंग। एक्सपायर्ड जो है ना डॉक्सीसाइक्लिन का फ़ायदा मालूम है आपको? ये कहाँ इस्तेमाल हो सकती है? एक्सपायर हो चुकी वो तो, अब तो रद्दी है, तो फेंक दें आप। वो कौन सी डिजीज़ है जिसमें एक्सपायर्ड जो है ना टेट्रासाइक्लिन जो होती है वो फ़ायदा पहुंचा सकती है? यहाँ पे तो लोग मरने पर तैयार हो जाते हैं कि अगर 2 दिन भी ऊपर हो गए हैं, एक्सपायर्ड मेडिसिन गई उनकी, बिकती नहीं है। तो भाई ये नेगेटिव भी अगर आ जाता है आपका रिजल्ट, तो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन वो बहुत सारी चीज़ें आपको बता देता है। अगर ईमानदारी से आप करेंगे, कैरिड आउट इन पाकिस्तान जो स्टडी की गई थी 2016 में, ये मैं मान लेता हूँ, चलो द डिजीज इंसिडेंस है, ये was found to be 3.96 in 1000 इन्फेंट्स, यानी 4 जो है ना इन्फेंट 1000 में इन्वॉल्व हुए।
तो फिर आप 100 में कितने हुए निकाल लीजिए। अरे चांसेस आपके पास हैं, ये बताने का मतलब था। ये 2022 है तो इसमें थोड़ा सा आप कम कर लें, लेकिन ये मौजूद है अभी भी। ये आपके एरियाज, कुछ जोग्राफिकल एरियाज हैं जहाँ वैक्सीनेशन प्रोग्राम लॉन्च नहीं कर सके, वो फेल हो गए पहुँचने में, पहाड़ी इलाके हैं, बहुत मुश्किलात हैं। फिर उनकी अपनी एक वो होती है यूनियन जो बनाते हैं, जो कबायली यूनियंस कहलाती हैं, जिरगा जिसे कहते हैं, वो इजाज़त दी देती। वो कहती है वैक्सीनेशन जो कर रहे हैं आप, इज हार्मफुल है। ये देखो अब यहाँ पे जो है ना, हमारे साथ जो प्रॉब्लम आती है वो यही आती है कि तनकीद आप बर्दाश्त नहीं कर सकते किसी की, तहकीक करने को आप तैयार ही नहीं, और फिर तजदीद भी नहीं कर सकते। जब आप वो नहीं कर सकते तो आगे भी नहीं जा सकते, वहीं लटके रहेंगे। और वो जो कंट्रीज़ हैं जिनको आप गालियाँ देते हैं, वो आगे बढ़ते चले जाएंगे, तहकीक से आगे बढ़े ना, रिसर्च वर्क से तो आगे हैं। आज उनके ज़बरदस्त किस्म के जो है ना, वो जो जितनी टेक्नोलॉजी उनके पास मौजूद है, वो हासिल किस तरह हुई है, रिसर्च से हासिल हुई। तो आपके पास ये मौजूद है, ये बताने का मकसद है कि वो लोग जो उलमा हैं उनको मना करते हैं कि जब वो एक दफ़ा मना कर देते हैं तो फिर वो बात ख़त्म हो जाती है, फिर वैक्सीनेशन प्रोग्राम नहीं लॉन्च हो सकता। वो बहुत ज़्यादा बिलीवर होते हैं उलमा की, मैं तो खास कह रहा हूँ इस्लाम उलमा की, बुज़ुर्ग उनके जो कहलाते हैं उलमा। अब किसी आदमी ने भी ये नहीं सोचता है कि भाई इसमें जो है आपने उनको तो मान ली बात, जिससे बहुत बड़ी ये चीज़ पड़ी हुई कुरान है आपके साथ, और हदीस जो है नुस्खे हैं जिसमें ज़रा आपको पता है सही बुखारी वगैरह ये सारी चीज़ें, आप उसमें तलाश कीजिएगा कभी कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया है, क्या फरमाया कि एपिडेमिक्स हुई तो क्या किया उन्होंने, और उसके बाद किसी कोई जिस किस्म का प्लेग वगैरह होता था तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या किया उसके लिए, आप पढ़िएगा तो फिर बताइएगा। हम उनकी बात तो मान लें, नहीं मान रहे, वहाँ पे वो जो है वो यानी यहूदी जो डॉक्टर थे उस ज़माने में, ज़ाहिर वो वेद वगैरह होते थे, उनसे इलाज कराने को भी इजाज़त थी कि जाके उनके जानता है, उसको आता है आर्ट, तो आप चले जाएँ उसके पास। यानी ऐसा रसूल नजर लगाया कि जिसके हाथों से जो है ना वो चश्मे जारी हो गए, तो उसके लिए कोई बड़ी बात थी कि वो जो है ये डिजीज़ जो आई सामने, प्लाक था, ये जो भी था, उसको काउंटरैक्ट ना करता। इतना पावरफुल पर्सन, मोस्ट पावरफुल पर्सन ऑफ द वर्ल्ड, मोहम्मद पीस बी अपॉन हिम। तो उनके अपनी औलाद में से भी कुछ की जो डेथ हुई है, आप अंदाजा लगाएं कोई इन्फेक्शियस डिजीज़ हुई है उनको प्रोबेबली। तो वो जो है वो उन्होंने कहा कि अगर उससे फ़ायदा होता है इस चीज़ को इस्तेमाल करके, आपका तजर्बा है हर लोगों का, तो आप इस्तेमाल कर लें। दुआ तो मैं करूँगा, लेकिन आप इस्तेमाल भी करना है, एफर्ट करना है इसके लिए, हाथ पे हाथ नहीं धर के बैठना है। ये आपको समझाने के लिए मैं बता रहा हूँ। ये बात याद रखिएगा कि आप जो है ना वो अपने आप को बना लेंगे, डॉक्टर भी बन जाएंगे, कंसल्टेंट भी बन जाएंगे, और सब कुछ बन जाएंगे। कॉन्फिडेंस लेवल आपका जो है ना वो कितना है, सवाल ये बताता है। वो जो है ना वो क्रिएट नहीं कर सकते आप, वो बड़ा मुश्किल काम होता है कॉन्फिडेंस प्रोड्यूस करना, हाथ मार के टेबल पर बोलना कि इसके अलावा ये हो ही नहीं सकता। जैसे हमारी वो जो पीडियाट्रिक्स की मैडम थी वो मुक्का मारती थी टेबल के बोल के, इसके अलावा नहीं हो सकता। ये प्रोफेसर रफ साहब होते थे, वो भी इसी तरीके से टेबल पे होते थे, वो भी इसी तरह से मुक्का मारते थे, तो इसके अलावा कुछ नहीं हो सकता। इस कॉन्फिडेंस को ठीक करना चाहिए। तो ये चीज़ें आप जब सीखेंगे, तो पढ़ेंगे, तब बातचीत होगी, तो फिर ये बात समझ में आएगी ना, ऐसे तो नहीं आएगी। तो बैक्टीरियम जो है ये पोर्टल ऑफ एंट्री, स्प्रेड बाय एयरबोर्न ड्रॉपलेट इन्फेक्शन है डेफिनेटली। इंक्यूबेशन पीरियड 7 to 10 डेज है, कुछ जगह पे 7 to 17 डेज है। रेंज इसकी 6 to 20 डेज है। ह्यूमन्स आर द ओनली नोन रिजर्वायर फॉर द बॉडी ऑफ पार्टिसिपेंट, ऑल्दो दूसरे मैमल्स भी जो है ना इसमें हैं शामिल। द कंप्लीट बी पार्टिसिपेंट जीनोम जो है असल में, जहाँ से ये सब ड्राइव हुआ है, जीनोम में जो है वो बेस पेयर्स की तादाद लिखी है इसमें
इसके पब्लिश हो चुके हैं 2003 में। इतना वर्क किया उन्होंने, देखिए जीनोम दरियाफ्त किया उसको, और उससे फिर वैक्सीनेशन प्रोग्राम में आसानी हो जाती है कंपेयर टू इट्स क्लोजेस्ट रिलेटिव। इसका जो है, इसके नाम को याद रखिएगा, ये बॉर्डिटेला ब्रोंकिसेप्टिका है, ये कमंजल है और ये बहुत माइल्ड किस्म का अपर रेस्पिरेटरी इन्फेक्शन कॉज करता है। अभी कोई ले जाए और जाके बोले जी मैंने साहब ये देखिए मैंने कल्चर में ये दे दिया, वो नहीं मानेंगे। वो सब कल्चर करके ये देखेंगे कि बॉर्डिटेला पर्टिसिस है या ये बॉर्डिटेला ब्रोंकिसेप्टिका है, जो कॉमन है बहुत ज़्यादा, जो आप में भी होगा कमंजल। द जीनोम इज ग्रेटली रिड्यूस्ड, वो बहुत बड़े इसका जीनोम है सेप्टिका का। दिस इज मेनली ड्यू टू द एडेप्टेशन टू वन होस्ट स्पीशीज ह्यूमन एंड द लॉस ऑफ कैपेबिलिटी ऑफ सर्वाइवल आउटसाइड ऑफ द होस्ट बॉडी। तो इसकी वजह से जो है ना, आउटसाइड में जो है सर्वाइवल के लिए इसको जो है ना, वो फिर अपने आप को चेंज करना पड़ेगा जीनोम को। बेस पेयर, इसके इतने सारे बेस पेयर हैं। अब इसके जो है ना, जिसके बेस पेयर कम हो गए तो वो जो है वो अब सर्वाइवल देने में से आसानी हो जाएगी। ये बताने की कोशिश की जा रही है कि बाहर जो है, यानी जो सप्रेफाइट्स कहलाते हैं, उनकी तरह ये भी मौजूद है, वहाँ पे मौजूद है। अब या तो बॉर्डिटेला पर्टिसिस है वहाँ पे, या बॉर्डिटेला ब्रोंकिसेप्टिका है। पॉसिबिलिटी वो ज़ूनोटिक डिजीज हो सकती थी, ये मैंने कहा आपसे। यस, अनसर्टेनिटीज हैव एग्जिस्टेड of the bordetella pertussis whooping cough as a zoonotic disease. Those diseases which are spread by animals kingdom, animal kingdom, since around 1910. But in 1930s, knowledge was gained that the bacteria lost their virulent power when repeatedly spread on agar media. Virulent power इसकी जो है वो लॉस हो जाती है अगर उसको सब कल्चर पर कल्चर करें आप। This explains the difficulty to reproduce results from the different studies as the pre-inoculating handling of the bacteria were not standardized. ये मसला है कि वो मानेंगे नहीं। इसका मतलब है कि जो आपके सैंपल था वो इतना साइज में आया ही नहीं उनके पास, या दूसरा जो है ना को जो वायरल इन्फेक्शन था उसके साथ पैरेलल चल रहा था, वो कल्चर में आ गया, जबकि वो ज़ाहिर है आपको कमंजल था, उसका तो कोई फायदा ही नहीं है। इसलिए कल्चर डिफिकल्टीज है इसमें। टुडे इट इज एस्टेब्लिश्ड दैट एटलीस्ट सम प्राइमेट स्पीसीज, गोरिल्ला वगैरह, मंकीज, सस्टेनेबल टू द बॉर्डेटेला पर्टिसिस। अब मंकी भी पालते हैं घर में, तो पालते हैं, और ज़ाहिर है कि दूसरे जानवर भी इसी प्राइमेट्स में से पालते हैं। डेवलप क्लिनिकल वूपिंग कॉफ इन द इंसिडेंस, हाई इंसिडेंस, यानी फैल गई है पूरे बंदरों में या फैल गई गोरिल्ला में और इसी तरह से दूसरे जानवर में। वैन एक्सपोज टू द लो इनोकुलेशन डोजेज, इवन जो है इनोकुलेशन डोज भी इनकी कम थी, जबकि जीनोम साइट ज़ाहिर है अगर ये बाहर है तो उसका कम हो जाएगा, तो फिर उसको बहुत आसानी के साथ जो है ना कैच करेगा वो इन्फेक्शन को। द बैक्टीरिया में बी प्रेजेंट इन द वाइल्ड एनिमल पॉपुलेशन बट दिस इज नॉट कंफर्म बाय लैब डायग्नोसिस। Although the whooping cough is known among wild gorillas, several zoos also have a long-standing custom of vaccinating their primates against whooping cough. जहाँ जू होते हैं, zoological garden होते हैं, वहाँ पे वैक्सीनेट किया जाता है इन प्राइमेट्स को, तो वो ह्यूमन में ट्रांसफर कर देंगे ना। अब अगर आपके पास BCQ MCQ आ गया कि ये पॉसिबिलिटी है, वो कौन सी डिजीज़ है इनडायरेक्टली करके पूछ लें कि लीस्ट चांसेस है जूनोटिक डिजीज है। चांसेस उसमें हैं लेकिन लीस्ट है, उन्होंने लिख दिया बॉर्डेटेला पर्टिसिस भी इसमें। अब आप जो मुश्किल में आ जाएंगे, ऊपर के जो 4 ऑप्शन आपके पास हैं वो भी बिल्कुल मिलते जुलते हैं, तो इसलिए आपको ये याद रखना है कि लोवेस्ट है तो
डेफिनेटली जूनोटिक स्प्रेड होती है। लेकिन इसकी जो दूसरी डिजीज पैरेलल है, जो जूनोटिक डिजीज हैं जो वो बता रहे हैं आपको, मलेरिया में फॉर एग्जाम्पल निशफिनिया है, और दूसरी डिजीज जूनोटिक, बहुत सारी डिजीज है, तो वो भी लिखी हुई है और ये भी लिखा हुआ है साहब, ये जूनोटिक डिजीज है। हेपेटाइटिस बी भी लिखा हुआ है इसमें, जाने लीस्ट 3 चांस जूनोटिक होने। तो मैं ये बोल रहा था कि इसका क्वेश्चन आ जाते हैं अगर, तो फिर वो प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, फिर बंदा जो है वो जो कैंडिडेट है उसकी थोड़ी मुश्किल है, चूज़ कैसे करेगा उसको। तो आप ये नॉलेज नहीं होगी बेस लाइन, तो आप कैसे बनाएंगे ये बताएं। जो लोग खाली BCQ पढ़ते हैं, MCQ पढ़ते हैं और पास हो जाते हैं, पार्ट 1 कर लेते हैं, फिर पार्ट 2 के लिए आते हैं तो वो बड़ी मुश्किल पेश आती हैं। आखिर चलो पार्ट 2 भी कर लेते हैं, चलो मान लिया आप हो गए कंसल्टेंट, लेकिन कंसल्टेंट आप हो गए, लेकिन आप में एक चीज़ की कमी रह जाएगी, आप जो है ना, आपका पावर ऑफ कॉन्फिडेंस जो है वो इतना अच्छा नहीं होगा। क्लिनिशियन आप अच्छे नहीं बन सकते। क्लिनिशियन बनाना है ना अपने आप किसी ने, तो फिर उसके लिए आपको बैकग्राउंड नॉलेज स्ट्रॉन्ग करनी पड़ेगी, केसेस देखने पड़ेंगे, भागा दौड़ी करनी पड़ेगी। पैथोजेनेसिस देखिए, आफ्टर द बैक्टीरिया इनहेल्ड they initially adhere to the ciliated epithelium in the nasopharynx. Surface proteins of the body apparatus, including the filamentous hemoglobin and persitin. The persitin जो है mediate attachment to the epithelium. इसकी वजह से वो epithelium में enter हुआ, the bacteria then multiply there. Infants who experience more severe disease, the bacteria spread down to the lungs. ग्रेजुअली अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में आ जाएगा। सीवियर अगर उसकी आपने जो डोज है इन्फेक्टेड डोज बहुत ज़्यादा है, तो फिर ये लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में भी आएगा। द बैक्टीरिया सीक्रेट्स द नंबर ऑफ टॉक्सिन इन इंटेक्टियल साइटोटॉक्सिन, अ फ्रैगमेंट ऑफ द पेप्टिडोग्लाइकान kills ciliated epithelial cells and thereby inhibits the mucociliary elevator by which mucus and debris are removed. देखिए आम तौर पे जो ये वायरल में होते हैं, कॉफ होती हैं, उनके अंदर ये डैमेज हो जाता है। अब ये डैमेज होता है तो म्यूकोसिलरी एक्टिविटी ख़त्म हो जाती है। अब इसका रिजनरेशन टाइम जो होता है वो एक दिन या 2 दिन नहीं होता। इट विल टेक 2 वीक्स, इट मे टेक 3 वीक्स, डिपेंडिंग अपॉन हाउ मच एरिया इज अफेक्टेड। वो खांसी आती रहती है उनको, वो मरीज डॉक्टर के पास जाते रहते हैं, वो अचानक जो है खांसी ख़त्म हो जाती है। जो आखिरी वाला जो डॉक्टर होता है उसकी फिर जो होता है वो फेमस हो जाता है, हालांकि उसने तो कुछ भी नहीं किया। अगर वो ना भी जाता तो वो वैसे ही ठीक हो जाता। तो इसका मतलब है कि हमारे पास जो है ना वो टेक्यूल साइटोटॉक्सिन जो है वो कंट्रीब्यूट करती है पर्टिसिस को। ये बहुत इंपॉर्टेंट साइटोटॉक्सिन है। जब हो गया द कॉफ में ऑल्सो बी कॉज बाई येट टू आइडेंटिफाइड कॉफ टॉक्सिन। अभी वो कहते हैं ये जो सिविरिटी ऑफ बाउट है किसी कॉफिंग में आपको नहीं मिलेगी। कोई और भी चीज़ है इसके साथ, अभी ये ज़्यादा अंडर रिसर्च है, आइडेंटिफाइड अभी नहीं किया उन्होंने। पर्टिसिस टॉक्सिन जिसकी बात की थी हमने, जो किलिंग टॉक्सिन है, एक्सोटॉक्सिन है, कॉजेज लिम्फोसाइटोसिस बाय एन अननोन मैकेनिज्म। अगर एक्यूट इन्फ्लेमेशन है तो उसमें लिम्फोसाइटोसिस का हो जाना बड़ी बात है। अब लिखा उन्होंने MCQ के वो कंडीशन जिसके एब्सोल्यूट लिम्फोसाइटोसिस होता है, और उसमें उन्होंने जो साथ में जो है ना आपको एक्सीडेंट वायरस भी दिया हुआ है, उसमें आपको साइटोमेगालो भी दिया हुआ है, उसमें आपने ये भी दिया हुआ है, दूसरी चीज़ें उसके साथ ये भी लगा दिया उन्होंने, बॉडी टेलोपाइटिस। एब्सोल्यूट लिम्फोसाइटोसिस इसी डिजीज में होता है, बहुत हाईली चला जाता है एब्सोल्यूट काउंट इसका। द एलिवेटेड नंबर ऑफ द व्हाइट ब्लड सेल लीड टू द पल्मोनरी हाइपरटेंशन। अब ये जो है ना इतने ज़्यादा तादाद में होते हैं ये कि ये जो माइल्ड ल्यूकीमिया, माइल्ड ल्यूकोसाइटोसिस है, मॉडरेट ल्यूकोसाइटोसिस है, सीवियर ल्यूकोसाइटोसिस है, फिर ये जाते हैं ल्यूकोमाइड रिएक्शन कर देते हैं।
यानी काउंट बढ़ के 20,000, 30,000, 40,000 हो जाता है। और रिलेटिव लिम्फोसाइटोसिस, ये एब्सोल्यूट लिम्फोसाइटोसिस है, जिसमें जिसमें न्यूट्रोफिल का काउंट बहुत मुश्किल जो है वो 20% भी नहीं होगा। रिलेटिव न्यूट्रोपिनिया उधर कर दिया उन्होंने, एब्सोल्यूट लिम्फोसाइटोसिस है। अब मेजर कॉज ऑफ डेथ जो है इसकी फिर पल्मोनरी हाइपरटेंशन है, बिकॉज वो इन्फ्लेम करेंगे और फिर वो वेसल को भी डैमेज करेंगे और पल्मोनरी हाइपरटेंशन हो जाएगा अगर ये रिमेन रहती है डिजीज। इन इन्फेंट्स वो डेवलप इनकेफेलोपैथी। अब ये जो ऑब्जॉर्व हो जाता है एक्सोटॉक्सिन तो सेरेब्रल हैमरेज कॉज कर सकता है ये, एंड कॉर्टिकोट्रोफी में कर बिकॉज ऑफ द एनोक्सिया हाइपोक्सिया। ना क्लिनिकल प्रेजेंटेशन वो मैंने पहले आपसे अर्ज कर दिया था कि इसमें जो मेन बात है वो कॉफ है। तो इसकी स्टेजेस 3 हैं। पहली जो स्टेज है इसकी वो जो प्रोड्रोमल पीरियड वाली है, जो कटराल स्टेज कहलाती है। उसके अंदर जो है ना आदमी को नाक बह रही है और उसको गला खराब है, उसका इस किस्म की चीज़ है, बॉडी एक है, ये वाली स्टेज है। तो ये स्टेज जो है कटराल स्टेज जो है is characterized by incident onset with lacrimation, sneezing and coryza, anorexia and malaise, and a hacking cough that become diurnal. सुबह शाम अटैक्स में होती है, इतनी ज़्यादा नहीं है लेकिन है। फिर इसके बाद सेकेंड स्टेज आती है इसमें paroxysmal स्टेज। अब ये जो स्टेज है इसके अंदर जो है ना वो एक्सोटॉक्सिन जो रिलीज हुआ था वो स्पेसिफिक बर्स्ट ऑफ रैपिड कंसेक्यूटिव coughing coughs followed by a deep high pitched inspiration that is called whoop। ये जो है ना वो इंस्पेक्टिसाइड है जिसकी मैं बात कर रहा हूँ। The convalescent stage, the third stage हो गई इसकी, began 4 weeks after the onset of the illness and with the disease in the frequency and severity of paroxysm of cough। अभी आहिस्ता आहिस्ता जो है कॉफ जो है ये लाइसिस होगी, इसकी लाइसिस में ख़त्म नहीं होगी, कम होगी और कम होगी और कम होगी और फिर ख़त्म होगी। अगर ये इसने सिस्टम इन्वॉल्व नहीं किया, इन्फ्लेमेटरी पाथवे में नहीं आई, तो मैं आपको बताता भी रहता हूँ कि क्या चीज़ होती है। ट्रांजिएंट बैक्टीरियमिया, फ्रैंक बैक्टीरियमिया, फिर उसके बाद सेप्टिसीमिया, फिर SIRS है, पाइमिया, ये इन्फ्लेमेटरी पाथवे। अगर उसमें नहीं आई है ये महदूद रहेगी वहीं पर, अदरवाइज ये दूसरे एरिया को इन्वॉल्व कर देगी, मतलब लोअर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट को भी इन्वॉल्व कर देगी। और इसी तरीके से ये डिजीज़ है ये जो है ना इनडायरेक्टली जो है वो ब्रेन को भी इन्वॉल्व करेगी, जहाँ पे हेमरेज कॉज कर सकती है ये, और वहाँ पे जो है वो सेरेब्रल एट्रोफी कॉज कर सकती है, एन्केफेलाइटिस कॉज हो सकता है, मेनिंजाइटिस भी हो सकता है इससे। मैंने इन्हें पूछा था कि केस रिपोर्ट है, हैरानगी की बात है कि बॉडी डेवलपर्टिस के वो एंडोकार्डाइटिस भी कर सकती है बिकॉज ऑफ द प्योर इम्यूनिटी ऑफ दैट पर्सन। तो इसलिए ये कुछ भी कर सकती है। जब एक जगह सेप्टिसीमिया हो गया किसी को, तो फिर जब पाथवे स्टार्ट हो गई तो वो शुरू हो गई है। और इसी इन्फ्लेमेटरी पाथवे को काटने के लिए जो है ना कॉन्फिडेंस चाहिए फिजिशियन को, तो वो जो है ना वो सब सही जगह पर पकड़े और फिर उसको मेडिसिन दे मेडिकेशन दे या मेजर्स करे उसके लिए, उसको रोकने के लिए आगे ना जाए। यही हम लोग करते हैं, तो अल्लाह पे छोड़ देते हैं, बस वो जो है वो उसे वापस ले आता है। तो बाउट्स ऑफ कफिंग है असल मसला इसका। और वो जो है था वो लगातार आदमी ने कॉफ करता रहता, अचानक उसको जो है एंड उसे करता है, बहुत ज़ोर से जो है ना इंस्पायर करता है, जिसमें वूप की साउंड निकलती है जो स्टार्टर है। इस बच्चे को जो है ना खांस के जो है ना जब इतनी खांसी की जो स्पीड होती है, आपको मालूम है जो आप कार चलाते हैं ये तो कोई भी स्पीड नहीं है, इसकी स्पीड जो होती है जो रेसिंग गाड़ी होती है कार उससे भी कई गुना ज़्यादा है, इतनी हाई स्पीड कफिंग है। तो सारे मसल जितने भी हैं एक्सेसरी मसल्स, रेस्पिरेशन के रेस्पिरेटरी मसल्स हैं, डायफ्राम है,
फिर आप यहाँ पे आते हैं इस एरिया में, तो यहाँ पे कॉफिंग कर करके लेकिन मिशन या डीमोटिस हो गया, इसके अंदर फ्लशिंग इसके ऊपर है, साइनोज लिप्स से हुए, टंग कोटेड हो गई इस बच्चे की, इसको जो है ना वो एंग्लोस्टोमेटाइटिस भी है साथ में। यानी कॉफिंग इस बच्चे का जो इफेक्ट आया है वो मस्कुलोस्केलेटल सिस्टम में आया है, इवन फ्रैक्चर तक नोट किए गए। इतनी कॉफिंग हुई कि मैंडिबल जो है वो डिसलोकेट हो गया। अब सोचें इसकी कितनी पावरफुल कॉफिंग हो। ये बच्चा बहुत छोटा था, इसकी वजह से ना खा पी रहा नहीं है, ना माँ का दूध पी रहा है, और इसको खिलाने की कोशिश भी करेंगे तो नेज़ोगैस्ट्रिक ट्यूब से ही डालना पड़ेगा, जो वो फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है इसका। ये देखिए इस हालत, ये पूरा का पूरा एरिया जो है ना कंजेस्टेड है इसका, इसके रिब्स तक नज़र आ रहे हैं, बहुत आपको स्केलेटन नज़र आ रहा है, बोन मास कम हो गया है, यानी फ्लैश मास। ये बच्चा जो होता है इसको जो है ना अब आप जो है ना वो मरस्मिक होता चला जा रहा है दूसरे महीने कॉफिंग के साथ, बाउट्स ऑफ कफ हो रहे हैं, और ये जाहिर है कि हाई मोर्टेलिटी होगी इस बच्चे में अगर इसको सही जगह पे नहीं पकड़ा गया। डायग्नोसिस इसको जो करते हैं बेस्ड ऑन सिम्टम, मैंने अभी भी कुछ सुना है, अगर वो इस तरह की खांसी है जैसे मैंने बताया और एंड होती है वूप के अंदर, तो वो सपोर्टिव डायग्नोसिस है, बहुत लाइकली डायग्नोसिस है। लेकिन दूसरी इंपॉर्टेंट बात ये है कि ये सब एंडेमिक या एंडेमिक स्टेट में होनी चाहिए। खाली ये नहीं है कि एक आदमी को हुआ कोरंगी के अंदर, दूसरे बच्चे को हुआ ही नहीं मानेगा कोई इसको। अगर आपको उनसे मनवाना है फिर उसको अंडर ये सपोर्टिव, यानी आपके पास एविडेंस है कि ये वूपिंग कफ है, तो फिर आप क्या करते हैं कि लैब टेस्ट की वजह से उसके आप प्रूफ करें। कल्चरिंग और नेज़ोफेरिंजियल स्वाब ऑन न्यूट्रिएंट मीडिया, स्पेसिफिक मीडिया शुड बी यूज्ड। इसका नाम है बॉडेड गंगो मीडियम, बॉडेड गंगो मीडियम है। पॉलीमरेज चेन रिएक्शंस कैन बी डन, डायरेक्ट फ्लोरेसेंट एंटीबॉडीज कैन बी डन, serological मेथड्स, कॉम्प्लीमेंट फिक्सेशन वगैरह, इनकी एफिकेसी इतनी अच्छी नहीं है। आपको तो डायरेक्ट एविडेंस चाहिए, गोल्ड स्टैंडर्ड तो यही है कि आप उसकी जो स्पूटम है उसके अंदर इसको प्रूफ कर दें इस मीडिया से, तो वो आपको $1000 ज़्यादा हो गए होंगे, इतने डॉलर आपको मिल जाएंगे अगर आप प्रूफ कर दें। द बैक्टीरिया कैन बी रिकवर्ड फ्रॉम द पर्सन ओनली ड्यूरिंग द फर्स्ट 3 weeks of illness, rendering culturing and the direct fluorescent antibody useless after this period. उसके बाद खांसी थोड़ी थोड़ी चल रही है, बच्चा मलेरिश हो रहा है, लेकिन वो उस वक्त ये तीनों स्टेजेस मैंने बता दी थी, कन्वर्जन फेज में आ गया। लेकिन कॉफिंग अभी भी है, क्योंकि सीलिया तो डिस्ट्रॉय हो चुके हैं, उसको टाइम लेते हैं। PCR की जो है ना असल में फिर वो आते कि फॉल्स पॉजिटिव नेगेटिव का मसला है, इससे मिलता जुलता ऑर्गेनिज्म आपके साथ मौजूद है। जो मैंने आपके ब्रोंकोसेप्टिकम जो है उसके भी जो जीन्स हैं बिल्कुल सिमिलर हैं, तो वो उसको डिटेक्ट कर देगा। जैसे कोरोना वायरस में जिसको बस आप गुजार रहे थे उसको ले रहे थे बंदे, वो पॉजिटिव, वो तू भी पॉजिटिव है, फॉल्स पॉजिटिविटी और फॉल्स नेगेटिविटी, दो ही चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं जिसको समझना चाहिए लोगों को। कभी अब इस में बात करेंगे आपसे। सीरोलॉजी में बी यूज्ड फॉर द अडल्ट एंड एडोलसेंट who have already been infected for several weeks to determine whether antibodies against pertussis toxin or another variant factor of the body of pertussis is present at high levels in the blood. अभी वो फेज गुजार चुका है, उसके बाद वो आपके पास आता है जब 3 week 4 week के बाद, तो आपके पास सीरोलॉजी रह जाती है इसको प्रूव करने के लिए कि हुआ था, तो IgG आपको मिलेगा इसके अंदर, एलाइजा के अंदर। डिफरेंशियल डायग्नोसिस जो है वो कोई भी कॉफ की डायग्नोसिस नहीं है, ये याद रखिएगा। इसके अंदर स्पेसिफिक आपको स्टेजेस प्रूव करने होंगे। पहली स्टेज कैटल स्टेज, सेकेंड स्टेज जो है पैरोक्सिस्म स्टेज है, यानी अचानक शुरू हो जाती है खांसी, ड्रामेटिक इसका जो है ना कॉफिंग एंडेड इन वूप। और थर्ड स्टेज कन्वेलेंसन है जिनमें आहिस्ता आहिस्ता कम होती चली जाती है। ये 3 स्टेजेस के अंदर डिजीज होगी। इससे जितनी माइल्डर फॉर्म इसकी है
जिसको बॉर्डेला पैरा पर्टिसिस जिन्होंने चैलेंज किया था 1980 के बाद से, तो वो जो उनकी कल्चर मीडिया ने जो प्रूव किया, जो लैब उन्होंने कहा था हम उसको मानेंगे, इसके अलावा नहीं मानेंगे, उसने ने ये इसको प्रूव किया कि ये बॉर्डेला पैरा पर्टिसिस है, वो नहीं है, ये ब्राउन के सेप्टिकम है, ये बहुत सिमिलर ऑर्गेनिज्म है, लेकिन ये माइल्ड डिजीज कॉज करता है। ये जो है सीवियर डिजीज कॉज होती है बॉर्डेला पर्टिसिस। अगर आप इसको प्रूव करके दे देते हैं या ब्राउन को सेप्टिकम को, तो वो तो नहीं मानेंगे, तो आप तो मतलब पैसे भी इतने लगाए और प्रूफ भी नहीं कर सके। लेकिन ये फ़ायदेमंद है, रिसर्च वर्क होना चाहिए, अगर नेगेटिव भी हो जाए तो कोई बात नहीं, लेकिन जहन में रखना ज़रूर है किसी ऐसे चीज़ को जो कॉफ जो है वो एक्यूट फॉर्म से सब एक्यूट फॉर्म और फिर उसके बाद वो क्रॉनिक फेज में जा रही है और बच्चा जो है मैनेरिश हो रहा है। मैनेजमेंट इसकी नहीं है, बड़ी ज़बरदस्त है इसकी, बहुत सेंसिटिव है ये, याद रखिएगा। इरिथ्रोमाइसिन यानी मैक्रोलाइड के साथ, ये तो बेस्ट वे ऑफ मैनेजमेंट है। लेकिन अगर आपको अवेलेबिलिटी का मसला है तो ट्राइमेथोप्रिन सल्फामेथोक्साजोल फेवरेट ड्रग है प्रोफेसर वफारुद्दीन के साथ। हमारे फादर ऑफ पीडियाट्रिक वर्ल्ड है पाकिस्तान में, वो इसको इस्तेमाल करते थे बहुत ज़्यादा, पर उसमें जब एलर्जी के सल्फर से उसमें तो हम नहीं कर सकते। And would lead to the first danger an infant who have risk of the pyloric stenosis from macrolide. मैक्रोलाइड जो है ना बहुत कम परसेंटेज में पायलोरिक स्टेनोसिस कॉज करता है और भी स्किन प्रॉब्लम भी करता है, जबकि सेफ्टी इसका प्रोफाइल अच्छा है बहुत, फिर भी ये ध्यान में रखिएगा। अब इसको जो है ना आप बच्चे को एडमिट करेंगे, इसको आइसोलेट करेंगे और ख़ास तौर पे जो है ना उसकी आइसोलेशन के अंदर जो उसके आइसोलेशन मेजर्स हैं वो करेंगे और फिर जो है ना आप थेरेपी देंगे जो ये लिखी गई है एंटीबायोटिक्स, यानी ग्राम नेगेटिव ऑर्गेनिज्म है, ये ख्याल कीजिएगा। और इसमें जो है ना मैक्रोलाइड्स और ये सल्फा ग्रुप बहुत इफेक्टिव है, ये बताया ये नहीं। शॉर्ट टर्म एंटीबायोटिक्स एरिथ्रोमाइसिन है या क्लोरोमाइसिन है, इंजेक्टेबल भी दे सकते हैं, ओरल भी दे सकते हैं, डिपेंड अपॉन द सीवियरिटी। ये ज़्यादातर जो इन्फेक्टिव एजेंट है 14 दिन तक तो रहते हैं, इन्फेक्शन स्टेज दूसरे को लगेगी, तो दूसरे आदमी को आप प्रोफाइलेक्सिस दे सकते हैं, यानी इसको हम कीमो प्रोफाइलेक्सिस कहते हैं। इफेक्टिव ट्रीटमेंट फॉर द कॉफ एसोसिएटेड विद द कंडीशन नॉट बीन डेवलप्ड। नहीं आप ये कह देंगे 100% इसके अंदर क्योर हो गई डिजीज़, ये आप नहीं कह सकते, क्योंकि अपनी कॉम्प्लिकेशंस हैं और ओवर द काउंटर ड्रग मेडिकेशन इसमें नहीं ट्राई करें, क्योंकि रेजिस्टेंस का मसला फिर शुरू हो जाएगा। हर चीज़ में लोग जो है एजिथ्रोमाइसिन दे देते हैं, इस ड्रग को माफ़ कर दीजिए, इरिथ्रो या क्लोरोमाइसिन ने इसको ना दें, क्योंकि ये जो बड़ा इम्पोर्टेंट आपके पास है सेकेंड लाइन ड्रग इंटेरिक फीवर की, वो भी ज़ाया हो जाएगी अगर डायग्नोसिस ही गलत है आपकी। तो प्रोग्नोसिस इसकी जो है, ये जो अडल्ट हैं या ओल्डर चिल्ड्रन है उसके अंदर जो है इसकी प्रोग्नोसिस जो है वो अच्छी है बहुत, लेकिन पर्टोसिस फेटल एस्टिमेटेड 0.5% इन द यूनाइटेड स्टेट इन्फेंट अंडर 1 year of age। और ये बड़ी बात है कि 5 per 1000 इन्फेंट्स जो थे उसको डेवलप हो गई यूनाइटेड स्टेट में, वो भी लेकिन है, ये होता है ऐसा। फर्स्ट ईयर इन्फेंट्स आर ऑल्सो मोर लाइकली टू डेवलप कॉम्प्लिकेशंस, एप्निक सिंड्रोम्स उनमें डेवलप होते हैं 31%, निमोनिया 12%, सीजर्स 0.6%, एन्केफेलोपैथी 0.15%। दिस में बी ड्यू टू द एबिलिटी ऑफ द बैक्टीरियम टू सप्रेस द इम्यून सिस्टम। ये बजाते खुद इम्यून सिस्टम को सप्रेस कर रहा है, जो कि ज़ाहिर है उसके टॉक्सिन्स ये मैंने पहले आपको बताए थे। तो ये जो है ना डिस्कशन आपसे किया गया कि इसके अंदर जो प्रोग्राम है, इसके प्रिवेंटिव प्रोग्राम वो बहुत अहम है। प्रिवेंशन जो देते हैं आप, वैक्सीनेशन भी देते हैं जो आप की
DPT या वहाँ पे जो कराती है वो DT AP और इस तरह की चीज़ें, जिस तरह वैक्सीनेशन प्रोग्राम है EPI में शामिल है DTP, लेकिन ओल्डर चिल्ड्रन के अंदर इसको जो है ना पट्टे से इसको निकाल देते हैं, बिकॉज ये कि ये जो है ना ये कॉज इनकेफेलोपैथी कॉज कर सकता है, चांसेस हैं, इसलिए वो DT लगा देते हैं बड़े बच्चों को, DPT के लिए DT लगा देते हैं कि जहाँ चांसेस कम हो पट्टे से। लेकिन अगर वहाँ एंडेमिक है, जैसे एंडेमिक है तो फिर सबको लगाई जाएगी, टीनेजर्स के जितने भी हैं, 20 साल की उम्र तक के जितने भी लोग हैं सबको वैक्सीनेट करना पड़ जाएगा। लेकिन ज़्यादा ऐसा हुआ नहीं है। आई होप कि ज़्यादा की बोरिंग और ड्राई सब्जेक्ट है, लेकिन इसको आना चाहिए। आई थिंक एंड आई होप कि आपने इसको समझा होगा। आप अपनी बुक से भी पढ़ के अब देखिए, पीडियाट्रिक्स का इम्तहान होता है, फाइनल ईयर में अलग होता है पेपर, इसलिए आप उसको पढ़ें और इस बात को याद रखें कि डिफरेंशियल डायग्नोसिस बनती है इन एडल्ट्स में भी, इसका भी ख्याल रखें, क्योंकि इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज पीपल भी हैं या HIV रिलेटेड पीपल भी इस मुल्क में पाए जाते हैं। वमा अलैना इल्लल बलाग। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।